और ये कि मस्जिदें खास अल्लाह की हैं, तो अल्लाह के साथ किसी और की इबादत न करो। और जब अल्लाह के बंदे यानी ये पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी इबादत को खड़े हुए तो काफिर उनके गिर्द हुजूम कर लेने को थे। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कह दो कि मैं तो अपने परवरदिगार ही की इबादत करता हूं और किसी को उसका शरीक नहीं बनाता। ये भी कह दो कि मैं तुम्हारे लिए न किसी नुकसान का और न नफे का कुछ इख्तियार रखता हूं। ये भी कह दो